रिंकी जल्दी से खुद को चार्ज में लगाओ। मम्मी मैं लगा लूंगी, रिलैक्स। हे लौंडो क्या हाल चाल। इस बहन का जन्म गलती से धरती पर हो गया है, वरना ये तो किसी और ही यूनिवर्स की हैं। मतलब जहाँ एक आम इंसान को जीवित रहने के लिए भोजन और पानी की जरूरत होती है, वहीं इन बहन को जीवित रहने के लिए खुद को चार्ज करना पड़ता है। और हाँ, अगर आप लोग भी इन बहन की 4-5 वीडियो देख लो तो आपका सर भी फट सकता है। मेरी बैटरी सिर्फ 1% चार्ज है और मुझे मेरा चार्जर नहीं मिल रहा। मैंने तुम्हें बोला था कि खुद को जल्दी से चार्ज में लगाओ। पहले तो मुझे लगता था कि ये दीदी किसी दूसरे यूनिवर्स की हैं, लेकिन मुझे अब पता चला कि यहाँ तो पूरा खानदान ही रहता है। और रही बात इन दीदी की बैटरी चार्ज होने की, तो इससे अच्छा तो रिएक्शन वो बंदा देता है जिसके मोबाइल की बैटरी 1% चार्ज होती है। और हाँ, क्या मुझे लॉन्ग वीडियो बनाना चाहिए? आप कमेंट में बताना, और हाँ, सब्सक्राइब भी कर देना।